અને તરત જ રોડ ઉપર દેખાય એવી જગ્યા આ અહીંયા રાખવામાં આવેલી છે. અને આજે આપણે આ ચિકિત્સાનું ઉદ્ઘાટન કરવાના છીએ, એનું ઉદ્ઘાટન થઈ પણ ગયું, પણ આજે એ નિમિત્તે અહીંયા આપણી સામે પૂજ્ય મહારાજશ્રીઓ જે ઉપસ્થિત છે એમનો હું પરિચય આપી દઉં. પહેલાં એમનું સ્વાગત કરી લઈએ અને પછી આપણે આગળનો કાર્યક્રમ ચાલુ કરીએ. તો આપણા પૂજ્ય મહારાજશ્રીને તો આપણે ઓળખીએ જ છીએ. કથા દરમિયાન 7 દિવસ એમનો સત્સંગ બધાને સાંભળ્યો હતો અને કહી શકાય કે ઓછા સમયમાં થયેલી જે ભાગવત કથા હતી, છતાં બી જે લોકો ભાગવત કથામાં આવ્યા અને કથા શ્રવણ કરી એમને તો અચૂક જ ખૂબ આનંદ થયો, ઘણું બધું જાણવા મળ્યું. માત્ર ભાગવત કથા એ ધાર્મિક કથા છે એવું નહીં, પણ એમાંથી આપણને શીખવા માટેના કેટલાક પાઠ પણ જાણવા મળ્યા. એમની જે બુદ્ધિશક્તિ છે, વિચાર મંથન શક્તિ છે, એનો પૂરેપૂરો ઉપયોગ કરીને આપણને એમણે જ્ઞાન યજ્ઞ આપ્યો હતો, એટલે આપણે બધા એમાંથી પરિચિત છીએ. પૂજ્ય બ્રહ્માંડપુરીજી મહારાજ, જેઓ અત્યારે હાલ મહારાષ્ટ્રની અંદર જલગાંવ જિલ્લાની અંદર આપણે બ્રહ્માનંદ બ્રહ્માંડપુરી આયુર્વેદિક ફાર્મસી આવેલી છે, જેમાં બ્રહ્માંડપુરી સ્વામી કૃષ્ણાનંદપુરી મહારાજ ફાઉન્ડેશન દ્વારા સંચાલિત છે. અને છેલ્લા ઘણા વર્ષોથી આ ક્ષેત્રે એમણે ઘણું મોટું કામ કર્યું છે, ઘણા લોકોને સારવાર આપી છે, અસાધ્ય રોગો જે મટે નહીં એને મટાડીને બતાવ્યા છે. અને જેના કારણે લોકોનો વિશ્વાસ એમના ઉપર એવો બેઠો છે કે મહારાજશ્રી જો મહેસાણામાં આવે તો અહીંયા ઘણા બધા લોકોને એનો લાભ મળે. તો પૂજ્ય બ્રહ્માંડપુરીજી મહારાજશ્રી અહીંયા સ્વયં ઉપસ્થિત છે આજે, અને અહીંયા બરાબર એની સ્થાપના કરીને આજે જવાના છે. આપણા આંગણે આજે એવો પધાર્યા છે અને આજે આપણને એક એવી તક પ્રદાન કરી રહ્યા છે કે જેને આપણે જીવનમાં કદી ભૂલી નહીં શકીએ. તો એમનું સ્વાગત કરવા માટે હું માનનીય રાજેશજીને વિનંતી કરીશ કે પૂજ્ય મહારાજશ્રીનું ફૂલહારથી સ્વાગત કરે. આપણે તાળીઓના ગડગડાટથી એમના સ્વાગતને વધાવી લઈએ. ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ રાજેશભાઈ. રાજેશભાઈ શર્મા સાહેબ મહેસાણાની અંદર સેફરોની રિસોર્ટ જે આવેલું છે એના મેનેજર છે, અને આ કુલદેવ કુટીરમાં જ એમનું નિવાસસ્થાન છે. એટલે મહારાજશ્રી સાથે ખૂબ તન મન ધનપૂર્વક જોડાઈ ગયેલા છે, એકાકાર થઈ ગયેલા છે, અને એમનું અહીંયા સારી રીતે એ લોકો જતન કરી રહ્યા છે. બીજું જે બીજા મહારાજશ્રી છે અહીંયા પહેલાં બેઠેલા પૂજ્ય ભારદ્વાજી મહારાજશ્રી, આપણા બધાના માટે એમનો પ્રથમ પરિચય છે, પરંતુ તેઓ મોટા કોટવાડા સ્થાન આશ્રમ મહુવાની પાસે આવેલો છે સૌરાષ્ટ્રમાં, ત્યાંથી પધારેલા છે અને આજે આપણા આ કાર્યક્રમને વધારે બળ આપવા માટે એ પધાર્યા છે. આપણે જાણીએ છીએ કે અહીંયા માત્ર ડૉક્ટરો હાજર નથી, કોઈ ચિકિત્સા કરવા માટે ડૉક્ટર આવે આયુર્વેદિક ડૉક્ટર અને ચિકિત્સાલય શરૂ થાય એવું નથી અહીંયા, પણ સંન્યાસી સ્વામીજી અહીંયા ઉપસ્થિત છે કે જેમણે લોકોને મનથી સમૃદ્ધ કરવાનો, એમના જીવનથી સમૃદ્ધ કરવાનો, એમના સ્વાસ્થ્યથી સમૃદ્ધ કરવાનો જેમણે મનમાં ભેખ લીધેલો છે એવા મહારાજશ્રી અહીંયા ઉપસ્થિત છે. ભારદ્વાજી મહારાજ એમનું પણ આપણે અહીંયા સ્વાગત કર્યું છે. બધા તાળીઓના ગડગડાટથી એમને વધાવીએ. પૂર્વિકભાઈ શેઠ અહીંયા ઉપસ્થિત છે, બહુ ધન્યવાદ. પૂર્વિકભાઈને વિનંતી છે કે આપ શ્રી એમનો મહારાજશ્રીનું ભારદ્વાજી મહારાજનું સ્વાગત કરશો. પૂજ્ય ભારદ્વાજી મહારાજ ગુરુ નેપાળી બાપુ મોટા કોટવાડા આશ્રમ મહુવા, જેમનું સ્વાગત
પૂર્વિકભાઈએ કર્યું. પૂર્વિકભાઈનો હું પરિચય આપું એટલા માટે કે પૂર્વિકભાઈ એ સેફ્રોની રિસોર્ટના માલિક છે. આપણે બધા જાણીએ છીએ કે અમૃતભાઈ પટેલ એમના પિતાજી હતા, એ થોડા સમય પહેલા સ્વર્ગવાસી થયા. અત્યારે બધો કારભાર શ્રી પૂર્વિકભાઈ સંભાળે છે અને એમનો પણ આ કામમાં એટલો બધો સહયોગ રહ્યો છે કે જેના કારણે આપણને કામને બળ મળ્યું છે. એટલે પૂર્વિક સાહેબનો પણ હું ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું કે આજના સમયે અહીંયા ઉપસ્થિત રહ્યા અને ચિકિત્સાલયને ચલાવવામાં એમનો ઘણો બધો ફાળો રહેશે. છેલ્લે પૂજ્ય મહારાજશ્રી જલારામ મંદિર આપણે મહેસાણામાં આવેલું છે, બધાએ જોયું હશે. અને જલારામ મંદિરમાં થોડા દિવસો પહેલાં જ શ્રી રામકથા પણ કરવામાં આવી હતી. સુરેશભાઈ તખાણી એના ટ્રસ્ટી છે અને મહારાજશ્રી એ મંદિરનું સંચાલન કરે છે, તો એમનું સ્વાગત કરવા માટે હું સુરેશભાઈ અખાણી સાહેબને વિનંતી કરીશ કે એમનો એ સ્વાગત કરશે. સુરેશભાઈ અખાણી સાહેબ. મને એમ લાગે છે કે આજે સાધુ સંતોની નિશ્રામાં આજે ચિકિત્સાલય શરૂ થશે અને એવી સરસ ચિકિત્સા થશે કે આવનારા સમયમાં મહેસાણાની આજુબાજુ મહેસાણા જિલ્લો કે લીધે જબ તક જય ઘોષ ના હો તબ તક શુભારંભ. એટલે પરમ પૂજ્ય સદગુરુદેવ ભગવાન કી એસી આવાજ આવે છે. આદિશક્તિ જગજનની જગદંબા કી, સિદ્ધિ ગણેશ ભગવાન કી, અપને અપને માતા પિતા કી. હાથ કેમ કે ઉઠે? માતા પિતા કી જે સ્વીકાર નહીં. અપને અપને માતા પિતા કી, અપને અપને ગુરુ ભગવાન કી. આનંદ આયા. સર્વપ્રથમ માતા પિતા કે ચરણો મેં વંદન કરતે હુએ પરમ પૂજ્ય ગુરુદેવ કો ઉનકે આશીર્વાદ કો સિર પે આભાસિત કરતે હુએ હમારે આરાધ્ય ઇષ્ટ સિદ્ધિ ગણેશ ભગવાન કી છવિ નેત્રો મેં સમાહિત કરતે હુએ ઇષ્ટ દેવતા હનુમાનજી મહારાજ કી કૃપા પાત્રતા કો સમજતે હુએ હમ માં શારદા ને જો બૈખરી બરા પૈખરી પ્રોક્ષ અપ્રોક્ષ જ્ઞાન દિયા હો આપ તક પહોંચાને કી ચેષ્ટા કરૂંગા ઔર આશા કરતા હું કે અગર આપ ઇસે જીવન મેં સ્વીકારેંગે તો જરૂર આપકે જીવન કી દશા ઔર દિશા દોનો બદલ જાયેગી. ક્યોંકિ જ્ઞાન આચરણ મેં સાર્થક હૈ, બાતો મેં કિતાબી જ્ઞાન કિસી કામ કા પ્રેક્ટિકલ મેં હોના ચાહીએ. ઔર હમારે ગુરુ મહારાજ કહા કરતે થે કે કહ કાશી કહ કાશ્મીર કહ ખુરાસાન ગુજરાત, કહ કાશી કહ કાશ્મીર કહ ખુરાસાન ગુજરાત, આ તુલસી આ સંસાર મેં પ્રારબ્ધ સબ હી લે જાતી. કહ કાશી કહા ખુરાસાન, કહા ગુજરાત, કહા કાનપુર, લેકિન જિસકા જિસકા પ્રારબ્ધ જહાં લિખા હૈ વહાં ઉતની દેર કે લિયે આના પડતા હૈ. યે જો ભી કાર્ય હો રહા હૈ પહેલે હમ આપકો એક બતા દે, ક્યોંકિ મેરી દશા આજ તુલસીદાસ જૈસી હૈ ના. તુલસીદાસ જી જબ રામચરિત માનસ લિખને લગે તો પૂરે બાલકાંડ મેં 372 પૃષ્ઠ મેં સિર્ફ સબકો વંદન હી કરતે ચલે ગયે. બંધુ પ્રથમ મહીસુર ચરના મોહ જનિત સંશય સબ હરના, દુષ્ટો કો પ્રણામ સંતો કો પ્રણામ કરતે કરતે ચલે ગયે. હનુમાનજી કા પ્રાકટ્ય હો ગયા, કહેને લગે મહારાજ બંધન ઓર ચંદન મેં સમય ગવાઓગે તો હરિકથા કબ લિખોગે. એ મહારાજ 8 પ્રકાર કે ગુણ ઓર અવગુણ હૈ, જ્ઞાની હમેશા મૂર્ખ સે ડરતા હૈ, રોગી સે હમેશા નિરોગી ડરતા હૈ, ઓર વહી એક દૂસરે સે પ્રભાવિત ભી હોતા હૈ. તો બતાઓ અબ હમ ક્યા કરે?
आसपास के लोगों को सम्मान नहीं देंगे तो हमारे साथ नहीं आएंगे, दुष्टों को सम्मान नहीं देंगे तो कार्यक्रम में अवरोध करेंगे। मेरे तो शब्दकोश में कोई शब्द ही नहीं महाराज, अब बताओ क्या करूं। और हनुमान जी ने कहा एक लाइन है ना, किसी ये राम में सब जग जानी, करहु प्रणाम जोहरि जगपानी। संपूर्ण सृष्टि में सीता राम को देखते हुए प्रणाम और वंदन कर लेना। तो अब हमारे समय अगर मैं ज्यादा अवसर वंदना में लगाऊंगा तो बाकी बात जो कहनी है उसके लिए समय कम रह जाए, क्योंकि वी वांट टाइम इज मोस्ट और सक्सेसफुल इन लाइफ और लाइफ ऑफ द मी इट्स फॉलो। समय का सदुपयोग जो नहीं कर सकता वो इंसान जीवन में कभी सफल नहीं हो सकता। प्रारब्ध की अवस्था देखिए, आकस्मिक एक सूत्र और सूत्राधार होता है। माना एक एग्जाम्पल है कि माना कि सिंधु से एक बिंदु निकाल दे, सिंधु में कोई कमी नहीं आती। माना कि सिंधु से बिंदु निकाल दे तो उस सिंधु में कोई कमी नहीं आती, लेकिन सिंधु कभी यह मत भूले कि उसका निर्माता एक बिंदु ही है। इस बिंदु से ही सृष्टि का निर्माण है, शून्य से शून्य तक सिर्फ बिंदु की। मान लिया ना कि सिंधु से बिंदु निकालेंगे कोई मतलब नहीं है, लेकिन बिंदु बिंदु से ही सिंधु का निर्माण हुआ है। प्रारब्ध का योग है ये। अब आपको थोड़ा कम समय में बता दें, हमारे कार्यक्रम हमेशा सुदर्शन न्यूज चैनल पे, काफी चैनलों पे मेरे प्रोग्राम्स चलते रहते हैं। शंकर भाई सोनी, हम इनको प्यार से बड़ा लाड भी करते हैं, डांटते भी हैं, चोट भी देते हैं, कोट भी, पर प्यार बहुत करते हैं। इन्होंने हमें फोन पे संपर्क किया। संपर्क करने के बाद माँ अम्बा की यात्रा में मेरा आगमन होता है। उस आगमन के बाद में शर्मा जी, हमारे राजेश शर्मा जी जिन्हें हम मानस पुत्र के स्वरूप में देखा करते हैं, उनके संपर्क में आए। अचानक राम सेवा समिति में कोई कार्यक्रम था छोटा सा, वरदास जी वहां बुलावा गया। 10 मिनट बात हुई, नक्षत्र ग्रह वार तिथि योग हो गया और ये सारा कुछ संभव हो गया। तो हम तो ना आयोजक हैं, ना समायोजक हैं, ना हम वक्ता हैं, ना हम प्रवक्ता हैं, ना हम क्रिया हैं, ना हम कर्ता हैं, ना ही हम कारक हैं। हम तो बस अपने गुरु के छोटे से चरण रज हैं, जो अगर मस्तक पे लग जाए तो भक्तों के जीवन का उद्धार कर दे। उस गुरु की कृपा से हो रहा है, मैं कुछ करने लायक ही नहीं। हम आज आपको समझाना चाहेंगे कि यहां पर क्या शुरू किया और इसका पर्पस क्या है। ग्लोबल रिसर्च के आधार से मैंने ऑब्जर्व किया कि 68% लोग एंजाइटी के शिकार होते चले जा रहे हैं, मानसिक रोगी बनते चले जा रहे हैं। लेकिन यह हर बीमारी की दवा से ही आपको लाभ नहीं मिलेगा। इसका मूल कारण होता है कि जब भी होता है हमारे मानसिक रिश्तों में रिसाव, तभी शुरू होता है हमारा मानसिक तनाव। पिता पुत्र की मर्यादा भूल रहा है, बेटी मां के साथ व्यवहारिकता भूल रही है, नॉट एक्सेप्टेबल चीजें हैं उसे एक्सेप्ट किया जा रहा है। और कभी भी क्रोध का दूसरा नाम है आपकी इच्छाओं के विरुद्ध कार्य होना। आपकी इच्छा के विरुद्ध कार्य हो गया तो आपको क्रोध हो गया। इसलिए हमारे ब्रेन में जनरेट होता है हाइपर ब्रेन इलेक्ट्रिसिटी। जब हमारे ब्रेन में हाइपर ब्रेन इलेक्ट्रिसिटी डेवलपमेंट होता है तो हमारे ब्रेन के सेल्स डेड होने लगते हैं, हमारा ब्रेन लार्वा वीक होने लगता है और शुरू हो जाता है हमारे जीवन में मानसिक रिसाव से मानसिक तनाव। तो हम आपको बताने की चेष्टा करेंगे जो भी गुरु महाराज ने दिया है। अब हम आपको एक एक चीजों के बारे में बताएंगे, आयुर्वेद और अध्यात्म का समागम कैसा।
कैसे हम आयुर्वेद से बच सकते हैं? आयुर्वेद में तो ऐसी विधा है महाराज कि बिना किसी दवा के भी आदमी को कैंसर से मुक्त किया जा सकता है। कोई मेडिसिन देना नहीं है, 32 टाइप का कोई कैंसर हो मुक्त हो जाएगा। सिजोफोर्निया कितना बड़ा हो सिर्फ काउंसलिंग से ठीक हो जाएगा। यूनिक हिस्टीरिया कितना बड़ा हो निकल जाएगा। लेकिन आयुर्वेद क्या सिखाता है? आयुर्वेद का सूक्ति क्या है? आयुर्बलः यशोवर्चः प्रजापाशूनि वसूनि च ब्रह्म प्रज्ञां नो देही त्वं देही वनस्पति। आयु से निर्धारित है। यहां पर हम बात करते हैं नॉर्मली छोटी सी बीमारी पे डिस्कस करते हैं, मानसिक तनाव पे, बाद में और चीजों पे आएंगे। आध्यात्मिक कथा भागवत कथा की बात करेंगे तो उस पर भी आएंगे। सबसे पहले हमारे जीवन में मानसिक तनाव होता क्यों है? और अगर क्योंकि ये है मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, हमारी अपेक्षाएं बढ़ती चली जा रही हैं। खाना सबको है, उगाना किसी को नहीं है। हमने अपने वेद का जीवन में अनुकरण करना छोड़ दिया। आप कहते हैं बड़ी वेदना है, तो वेदना मेरे मित्र इसीलिए है क्योंकि आपने वेदों का अनुकरण नहीं किया है। अगर वेदों का अनुकरण जीवन में है तो वेदना कदापि नहीं हो सकती। क्यों महाराज श्री? वेदों का अनुकरण हमने जीवन में किया है क्या? नहीं किया। अब व्यवस्था आती है कि इरिटेशन। हम एक बच्चे की बचपन से और 80 साल की हिस्ट्री को बताएंगे। आप 5 इयर्स का बच्चा है, उसके हाथ में जिंदा सांप हो या रस्सी पूरी ताकत से पकड़ता है क्योंकि उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस है। हा हा हाँ जी हाँ जी जी प्रभु जी आभार। 5 साल का बच्चा है, चाहे उसे सर्प दो या रस्सी पूरी ताकत से पकड़ता है कि नहीं? 11 साल का हो गया फिर उसके अंदर भय पैदा हो जाता है। 12 साल से 15 में आया उसके साथ एक भाई काम पैदा हो जाता है। 18 के बाद में विचार शुरू हो जाता है। 32 साल की उम्र के बाद में विचार ज्यादा हो जाता है, बुद्धि का लेवल कम होता है, और 40 साल के बाद में बुद्धि का विकास खत्म, खाली विचार ही रह जाता है। मेरा कहने का अभिप्राय है कि हमने शुरू से अपने बच्चों को एमलेस रखा है। सारे पढ़े लिखे लोग हैं, हम बाबा लोग थोड़ा कम अंगूठा टेक हो सकते, आप लोग बहुत पढ़े लिखे बराबर। आज हमारा एजुकेशनल अगर बैक है तो क्यों है? क्योंकि हमारा पूरा सिस्टम एमलेस है। हमारे बच्चे को बाद में क्या बनाना है, क्या आपके पास कोई प्री प्लानिंग है? शुरू से केजी में गया, 5वीं में गया, 10वीं में गया, 12वीं में गया, 12वीं के बाद उसको आप क्या कहते हैं? चल अभी इंजीनियरिंग कर लेते हैं, चल अभी IAS कर लेते हैं, चल अभी BBA कर लेते हैं। जब उसकी लाइफ की टर्निंग पॉइंट थी तब उसका अपने बेस मजबूत किया क्या? किया तो बताइए। अचानक कन्वर्सन। मानसिक रिश्तों की तनाव की तरफ आते हैं। सबसे पहला बात है कि हमारे अंदर एक दूसरे के प्रति समर्पित प्रेम स्नेह खत्म हो गया। हम एक दूसरे के प्रति गिव रिस्पेक्ट और टेक रिस्पेक्ट की चीजों को भूल गए, ऐसा मेरा मानना है। पूर्व समय में एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। पूर्व समय में अगर पिता पुत्र पर बरसता था, नाराज होता था, तो पुत्र बोलता, हाँ बाप जी गलती हो गई, माफ करो, बाद में देखूंगा। और अब वाला गुस्से में क्या करता है? अंग्रेजी बोलता है।
वो एडिक्रेट्स में नहीं खत्म हो गया, अब उसके बाद उसे कर्म करना नहीं है। अगर आपने नीति श्लोक को पढ़ा होता कि आलस्य कुतो विद्या आविद्यस्य कुतो धनम अधनस्य कुतो मित्रम मा मित्रस्य कुतो सुख, अगर हमने अपने बच्चों को सिखाया होता कि बेटा आलसी को विद्या कहां, बिना विद्या के धन कहां, बिना धन के मित्र कहां और बिना मित्र के सुख कहां, तो कर्म योगी होता, आज योगेश्वर कृष्ण के जैसे पूजा जाता, मानसिक तनाव कभी नहीं होता। इसलिए बच्चों को नीति श्लोक पढ़ाने की जरूरत है। हमारे बच्चों को हमने पढ़ाया क्या, का चेष्टा बको धानम श्वान निद्रा तथे बचा, हमने पढ़ाया क्या उनको, काक चेष्टा बको ध्यानम श्वान निंद्रा तथे बचा अल्पहारी गृहस्थ त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम, हमने क्या पढ़ाया। 3 साल का 2 साल का बच्चा जब रोता है हम उसको सोने के लिए एप्टोन पिला देते हैं, बचपन में उसको ड्रग पिलाएंगे तो बड़ा होके ड्रिंकर ही बनेगा ना वो। हम आयुर्वेद की परंपराओं से क्यों मुख हो रहे हैं, और हमारा पर्पज हमारा उद्देश्य कभी भी धनार्जन का नहीं रहा है, ना ये धनार्जन के हिसाब से करते हैं। हमारा पर्पज सिर्फ इतना ही है कि एक कंकर को शंकर जैसा अगर हमारे गुरु ने बना दिया है, एक खोटे सिक्को को इसलिए बना दिया है कि दहलीज पे लोग लगाकर पूजा कर सके, तो बस मेरा भी थोड़ा सा धर्म बन रहा है कि नर सेवा नारायण सेवा कभी इन गरीब लोगों की कष्ट को हर सके, इसी भावना से इसका उद्घाटन किया जा रहा है, शुभारंभ किया जा रहा है, अनुभव दिखाएंगे हम आपको। अब हम एक एक चीज पे आए, मानसिक तनाव का मूल कारण है इजी मनी, अपनी आवश्यकताओं को बढ़ा लेना। लेकिन ये इंसान कितना मूर्ख हो चला है, पागलों की दुनिया में एक दूसरे से पागल बन करके रोज तलाश करता है, मैं पागल किसे बना दूं। क्यों गुरु भाई, पागलों की दुनिया में हर एक पागल रोज तलाश करता है, मैं किसे पागल बना दूं। आप किसके लिए भाग रहे हैं, दौलत के लिए, शोहरत के लिए? हाँ, आपके घर में अगर मान लीजिए जैक्वार खड़ी है तो कितने बार काम पानी लगाते हैं उसको, मर्सरीज को कितनी बार साफ करते हैं, घर के सोफे को कितनी बार आप ड्राई क्लीन कराते हैं। लेकिन ये परमात्मा ने जो शरीर दिया है, साधना का साधन ये शरीर है, इसको साध करना नहीं आता तो हम आपको क्या कहें। आप भी बता दो, पागल कहा तो बुरा लगा हो तो क्षमा। साधना का साधन क्या है शेखावत साहब, शरीर है। आपको प्रभु ने अग्नि दे दी है, आपके शरीर में भी अग्नि है, आप चाहे ज्योति जलाओ या पड़ोसी का घर, निर्भर तो आप पे। हम हमारे जीवन जीना चाहते हैं और जीवन जीने की कलाओं को हम भूल गए। हमारा आहार कैसा होना चाहिए, हम अम्बा जी जब आए तो अम्बा जी से हम गुजरात तक गए, पूरा मतलब द्वारिका अपने गुरु भाई के आश्रम सब जगह दरस परस करके आए, तो मैंने एक चीज देखा कि एक युवक जो निराधार है, कोई काम नहीं करता, कम से कम 800 रुपये का मावा और गुटखा सपारी सिगरेट खाता है पीता है, क्या वो 700 रुपये का बादाम लेकर खा सकता कि नहीं, पर नहीं खाएगा। स्टेटस सिंबल बन गया है कि हमको ये चाहिए, तो हम जीवन जीना चाहते हैं और जीवन जीने की कला को हम भूल गए। हमारे महापुरुषों ने हर किसी को अगर समक्ष बैठाया, हम संतों को पृथ्वी के आने का कारण क्या बताया, क्या काम था बताइए, यही था कि जैसे एक बल्ब है उसके बीच का न्यूट्रल कट गया हो या अर्थ कट गया हो, वायर में नाता उसको जोड़ता और प्लग को दबाता है, लाइट जल जाती है। हमें वो सिखाया गया है कि हम आपके लिए कुमार गामी और सही रास्ते पर लगा दे, इसलिए यहां पर आए। आयुर्वेद पे चर्चा करते हैं, आजकल एक बहुत बड़ी बीमारी हवा फैला दी थी, हमारे मीडिया के बंधु है यहां पर, जब हम अम्बा जी से आए थे क्या बोल रहे थे, स्वाइन फ्लू, बोले स्वाइन फ्लू है, स्वाइन फ्लू मतलब नथिंग, कुछ भी नहीं, आयुर्वेद में 150 रुपए की दवा से आदमी स्वाइन फ्लू से बच सकता है, 150 से